अस्सलाम वालेकुम। जो शेड का टेम्परेचर था वो 18 डिग्री पे आ गया था और मुर्गियां बहुत ठंडी हवा चल रही थी और मुर्गियां बड़ी डिस्टर्ब हुई थी। तो हमने इस आग का इंतज़ाम किया है। अब ये देखिए, अब सब मुर्गियां आराम के साथ अपना फीड वगैरह कर रही हैं और जो टेम्परेचर है वो 22 डिग्री पे आ गया है। तो मोस्टली जो शेड का टेम्परेचर है वो 20 से 25 के दरमियान होना चाहिए सर्दियों में। तो अब हम इसको मेंटेन रखेंगे तकरीबन 10 से 11 बजे तक, और उसके बाद लाइट बंद हो जाती है तो मुर्गियां सारी इकट्ठी होकर बैठ जाती हैं। फिर उनको इतनी ज़्यादा ठंड फील नहीं होती, लेकिन जब उन्होंने फीडिंग या पानी पीना होता है तो तब उनको हीट का सोर्स ज़रूर देना चाहिए ताकि मुर्गी एक्टिव होकर आराम से अपना खाना पीना करे।